अगर आपको रहता है बहुत ज़्यादा जुकाम या खांसी, काफ़ी लंबे समय तक आपका कफ बलगम है और वो ठीक नहीं हो रहा है, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ ये पतंजलि की बेहतरीन दवाई। ये सब कुछ हम इसमें यूज करने वाले हैं, आपको बताएंगे स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे करना है। तो ये आपको सब कुछ आइटम है जो पतंजलि स्टोर में मिल जाएगा। तो आप खरीदेंगे एक प्रवाल पिष्टी का पैकेट, इस प्रकार का है। इसकी कीमत है मात्र 70 रुपये। इसको आप एक डब्बे में डाल लीजिए। उसके बाद हम लेंगे सीतोपलाद चूर्ण का एक पैकेट, ये 25 ग्राम का है। तो हम इसको इस डब्बे में डाल लेते हैं। तो ये पूरा एक कॉम्बिनेशन है। जब ये सारे के सारे पाउडर आप मिला लोगे, उसके बाद इसका हाफ चम्मच में हनी मिला के, हनी के साथ आपको इसका सेवन सुबह दोपहर शाम करना है, खाने से कुछ 15-20 मिनट पहले। ठीक है, इसमें निकाल लिया हमने, 2 पैकेट हो गए। ये सीतोपलाद के 2 पैकेट हैं, एक पैकेट यूज हो गया है, दूसरा ये है। इसको भी मैं खोल लेता हूँ। गाइस हमने दूसरा भी खोल लिया। ये सीतोपलाद के 2 पैकेट आ गए। ठीक है, और इसके बाद हम लेंगे ये गोदांती भस्म। इसकी कीमत है मात्र 15 रुपये। हम इसको भी इसमें ऐड करेंगे। ये वाइट पाउडर है, यू कैन सी हियर। अब दोस्तों आखिर में बचा हुआ है त्रिकुट चूर्ण। ये है त्रिकुट चूर्ण, इसकी कीमत है 40 रुपये। ये भी 25 ग्राम का पैक है, इसको भी हम इसमें ऐड करेंगे। देखिए गाइज, ये थोड़ा ब्राउन टाइप का आप देख पा रहे हैं। इस सभी को आपको मिला के पूरा मिक्स कर लेना है। उसके बाद हाफ चम्मच लेना है, उसमें हनी मिलाना है। उसको आपको खाने से लगभग 15 मिनट पहले इसको आपको चाट के खाना है, धीरे धीरे आराम से। तो ये हमारा एक दवा बन गया है। ये लगभग आपको 1 मंथ तक खानी है। और साथ में आपको लेनी है कोरोनिल टैबलेट। ये है कोरोनिल टैबलेट, इसकी कीमत है 400 रुपये, यू कैन सी हियर। तो ये आपको सुबह और शाम एक टैबलेट लेनी है कोरोनिल की। और दोस्तों माफ़ कीजिए, भूल गए हम, इस पाउडर में एक ये वाला पाउडर हम और मिलाएंगे। ये है रजत भस्म, यू कैन सी हियर, रजत भस्म। इसको भी हम इसमें मिलाएंगे और इसकी कीमत है 250 रुपये। इसको ज़रा खोलना टफ है, इसको हम खोलेंगे और इसमें ऐड कर देंगे। इसको भी हम सेवन करेंगे। और गाइज ये मैंने आपको बता दिया, कोरोनिल टैबलेट आपको लेनी है सुबह शाम एक खाने के बाद, 400 रुपये की आती है। और साथ में आपकी एक आती है लक्ष्मी विलास रस। तो ये है, इसकी कीमत है मात्र 140 रुपये। और ये भी आपको सुबह दोपहर शाम खाने के बाद एक टैबलेट लेनी है। और दोस्तों आपको सुबह दोपहर शाम गुनगुने पानी के साथ सेरा तुलसी ड्रॉप, इसकी 2-2 बूंद मिला के और गर्म पानी में उसका सेवन करना है। तो अगर आप ये पूरा जो उपाय मैंने आपको बताया, ये पूरा चूरन सुबह दोपहर शाम आधा चम्मच में हनी मिला के, ये सुबह दोपहर शाम एक टैबलेट, और ये सुबह दोपहर शाम गर्म पानी के साथ 2 बूंद डाल के पिएंगे, तो अगर आप 1 महीने तक इसका कोर्स करते हैं तो आपका जो भी जुकाम खांसी रहती है, आपको एलर्जी रहती है, वो आपकी ठीक हो जाएगी। दोस्तों धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा? अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।